हेलो दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम सीखेंगे कि किसी एक डिजिटल मल्टीमीटर की मदद से हम किसी वायर या किसी पावर केबल को कैसे आसानी से चेक कर सकते हैं कि वह ओके है या फिर फॉल्टी है। तो देखिए फ्रेंड्स, मेरे पास एक 3 पिन का पावर केबल है। इसे हम इस मल्टीमीटर की मदद से चेक करेंगे। तो आपके पास ये डिजिटल मल्टीमीटर होना चाहिए। मेरे पास तो ये नॉर्मल है। तो इसे पहले हम कंटिन्यूटी वाले मोड पे सेट करेंगे, जिसे कुछ लोग बजर वाले मोड भी कहते हैं। इसे सेट करने के बाद हम मल्टीमीटर के दोनों प्रोब को आपस में टच करके देखेंगे। ओके। तो जैसे ही कंटिन्यूटी वाले मोड पे हम जब भी सेट करते हैं मल्टीमीटर को, तो दोनों प्रोब को आपस में टच होने पर बीप का साउंड आता है। तो अब हम इस केबल को चेक करेंगे। इस केबल में 3 पॉइंट दिए हुए हैं। ठीक अपोजिट साइड भी 3 फीमेल शेप में है पिन। तो पहले मैं ये वाला पॉइंट ले लेता हूँ। इस पे ऐसे रखने के बाद में दूसरे वाले प्रोब को इन तीनों पिनों में से चेक करेंगे। कंटिन्यूटी आनी चाहिए, बीप साउंड आनी चाहिए। यानी कि ये वाली पिन जो है, इसकी कनेक्शन यहाँ तक आ रही है। बीच में किसी भी तरह का कोई कट नहीं है। अब दूसरे वाले पिन पे हम टच करेंगे। और दूसरे वाले हॉल पे देखिए, इस पे भी बीप साउंड आ रहा है। इसका मतलब ये वाला लाइन भी ओके है। इसके बाद लास्ट इसका मतलब यह हुआ कि यह केबल बिल्कुल ओके है। तो फ्रेंड्स, इस तरह से आप किसी भी वायर या पावर केबल को एक मल्टीमीटर की मदद से चेक कर सकते हैं कि वह ओके है या फॉल्टी है। तो इस वीडियो में बस इतना ही। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू।